हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो आज ब्लॉग के स्टार्ट हो रही है मॉर्निंग के 9:30 बजे से। और अभी सारा काम निपट चुका है। नाश्ता मम्मी ने बना दिया है, किचन विचन मैंने साफ कर दिया था, पोछा मैंने लगा दिया है, झाड़ू पापा लगा के गए थे। तो इस तरीके से सारा काम निपट गया है। और अभी ब्रेकफास्ट का टाइम है, लेकिन ब्रेकफास्ट करने का मन नहीं है अभी। तो ब्रेकफास्ट में आज बनी है, दिखाती हूँ मैं आपको। तो आज बनी है कद्दू की सब्जी। तो घर का कद्दू नहीं है, ये मार्केट का ही कद्दू है। और उसके साथ बनी है रोटी। तो यहाँ पर रोज का ब्रेकफास्ट यही होता है, सब्जी रोटी। मतलब पापा लोग ऐसा कुछ खाते नहीं है, जैसे मैगी मैक्रोनी हम लोग बना लेते हैं कभी कभी। तो उनको सिर्फ सब्जी और रोटी चाहिए और बाकी कुछ नहीं, क्योंकि पापा टिफिन भी लेके जाते हैं। तो सोचते हैं कि दो दो बारी करके नाश्ते का क्या फ़ायदा, और ऊपर से वो लोग खाते भी नहीं है ऐसा कुछ। तो इसलिए। और कल से ना फिर से मुझे जुकाम और खांसी दोबारा से स्टार्ट हो गया है। एक बारी मतलब कम हो रहा था मुझे 2 दिन तक तो। और कल मतलब मैंने इसी वजह से कल कुछ शूट नहीं किया। और मतलब जो खांसी है ना, जो कंजेशन है चेस्ट का, वो बहुत ही ज़्यादा हो रहा है। और गर्म पानी पी रही हूँ मैं वैसे तो, लेकिन अब मैं सोच रही हूँ मैं गर्म पानी पीना भी बंद करती हूँ। गर्म पानी नहीं पीती हूँ, ठंडा ही पानी पीती हूँ। क्योंकि समझ नहीं आ रहा गर्मी से खांसी हो रही है कि ठंड से खांसी हो रही है। तो देखते हैं अभी। तो चलिए फिर दिन भर की आज जो जो भी रहेगी दिनचर्या, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। और देखती हूँ, मैं कंटेंट सोच के तो बनाती नहीं हूँ कि क्या होगा क्या नहीं होगा, बस व्लॉग स्टार्ट कर देती हूँ। जो भी कंटेंट मिलता रहता है दिन भर में, मैं उसको ही एडिट कर देती हूँ। तो यहाँ पर भी कुछ करने के लिए नहीं है ऐसा काम वाम। मतलब गांव वैसे खाली है, और ऊपर से जितने लोग हैं भी वो भी सब अपने अपने कामों में लगे होते हैं। तो इसलिए कंटेंट थोड़ा सा ढूंढना मुश्किल रहता है। तो जो भी रहेगा आज दिन भर का, जो भी रूटीन रहेगा, वो मैं शेयर तो करूँगी आप लोगों के साथ। तो चलिए फिर बने रहिए आप। तो यहाँ पर सुबह मम्मी ये ओगल की सब्ज़ी लेके आ गई थी। तो मैंने धो के साफ़ करके सब रख दिया है। और कढ़ी बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो कढ़ी बनाने के लिए मैंने बेसन में सारे मसाले डाल दिए हैं, प्याज और लहसुन कूट के भी रख दिया है। तो मैंने सोचा मैं सबसे पहले खाना बना देती हूँ, क्योंकि कढ़ी बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो बस कढ़ी को छौंकने के लिए मैंने मेथी और जीरा लिया है और तेल में डाल दिया है। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है प्याज। और बहुत ही सिंपल कढ़ी बना रही हूँ आज, नॉर्मल वाली कढ़ी। कोई ज़्यादा लफड़ा नहीं कर रही हूँ कढ़ी बनाने के लिए। तो यहाँ पर जो मैंने बेसन लिया हुआ था, उसमें मैंने ऐड कर दिया है दही। तो दही काफ़ी खट्टा है, तो इस वजह से थोड़ा सा कम क्वांटिटी में डाला है मैंने। और इसे मैंने अच्छे से फेंट लिया है। और प्याज यहाँ पे देखिए भुन गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी बेसन का जो बैटर मैंने तैयार करके रखा हुआ है। तो कढ़ी छौंक दी है। कढ़ी छौंकने के बाद मैंने ये बेसन का फिर से एक मोटा सा घोल बना के रख दिया है पकोड़े बनाने के लिए। तेल गरम हो गया है, अब इसमें मैं पकोड़े बना लूँगी।
तो इधर ये पकोड़े भी तैयार हो गए हैं कड़ी के लिए। और ये सब्जी मैंने बारीक बारीक काट दी है और इसको छौंकने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तेल गरम कर दिया है। तो फटाफट से हम इसे भी छौंक देंगे। तो दोस्तों मम्मी अभी जा रखी है बगीचे में। तो मैंने सोचा जब तक कड़ी पक रही है तब तक मैं भी चलती हूँ बगीचे में, आप लोगों को दिखाती हूँ अपने बगीचे को सामने से। तो अभी कड़ी पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि कड़ी जितनी ज़्यादा पकती है उतनी ज़्यादा अच्छी होती है, जैसा कि मैं हमेशा से बोलती हूँ। तो चलो फिर चलते हैं मम्मी के साथ फटाफट से खेत में। तो दोस्तों बुआ कह रही है कि मुझे भी निकालो अपने ब्लॉग में, कभी मुझे भी दिखाओ। तो ये लीजिए, ये इसको दिखा दिया मैंने। तो मैं कह रही हूँ उसको जब तू तैयार होके आएगी तब आना यहाँ पर। तो यहाँ पर मम्मी निकाल रही है लहसुन। तो यहाँ वाले इस खेत में सारी बीन्स लगी हुई हैं और नीचे भी, और ये है आम का पेड़। और इधर लग रखा है प्याज और उधर भी बीन्स और यहाँ पे लहसुन। तो एक क्यारी में और है लहसुन, अभी वो भी निकालेगी मम्मी। और ये है हमारा घर और ये ऊपर वाला हमारा जितना भी पड़ोस है सारा खाली है। और बुआ भी नहाने के लिए जा रही है। वो कह रही है जब मैं फ्रेश होके आऊँगी तब मेरी फ़ोटो लेना। तो दोस्तों ये लहसुन आ गई है बगीचे से और अभी इसको धूप में सुखाने के लिए रखेंगे 5-6 दिन, तब जाके खाने लायक होगी। तो अभी एक क्यारी में और लहसुन है, वो मम्मी कल या परसों में निकालेगी क्योंकि अभी वहाँ पे बहुत ज़्यादा धूप हो रही है। मम्मी ये 2 प्याज भी ले आई खाने के लिए। तो प्याज भी निकालना है अभी, लेकिन एक एक करके निकालेंगे सब चीज़ों को। तो बस बगीचे से आके खाना भी रेडी हो रखा था, तो फटाफट से खाना खाते हैं और फिर मैं मिलूँगी आपको सीधे शाम को। तो दोस्तों शाम के बज रहे हैं अभी 4 और मौसम फिर से ख़राब हो गया है। थोड़ी देर मैंने सोने की कोशिश भी की, लेकिन आंधी तूफान इतना ज़्यादा हो रहा था ना कि पता नहीं क्या क्या उड़े जा रहा था यहाँ से। तो मैं समेटने में लगी हुई थी। फिर मैंने मम्मी को उठाया, मैंने कहा यार अब उठ ही जा तू, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हो रहा है और अपने भैया ये सामान संभालो अंदर। लहसुन भी रखी हुई थी बाहर, वो भी उड़ उड़ के वहाँ गेट तक चली गई थी। तो मम्मी भी उड़ गई थी फिर। और आज मतलब थोड़ी थोड़ी ऐसे नैप जब आ रही थी ना वैसे ही तूफान चल जा रहा था। तो अभी बारिश भी स्टार्ट हो गई है और आज आ रही है मेरी दादी और बुआ। तो अभी मम्मी उनको लेने ही जा रखी है क्योंकि आंधी तूफान इतना हो रहा है, बारिश भी हो रही है। वो लोग फिर छाता लेके भी नहीं आए हैं, तो मम्मी अभी छाता लेके गई हुई है उनको लेने के लिए। तो मैं जैसे कुछ ज़्यादा बोल रही हूँ ना तो मुझे इतनी खांसी हो जा रही है, ऐसे गले में ऐसा लग जा रहा है कि सांस जैसा नहीं होता है वैसे कुछ हो रहा है। तो जब से मैं यहाँ आई हूँ तब से मेरा इस जैकेट से बहुत गहरा रिश्ता हो गया है। मतलब जिस दिन से मैं आई हूँ ये जैकेट दिन रात पहना हुआ है, ये उतरने का नाम नहीं ले रहा है।
क्योंकि मैं अपने कपड़े तो लेके आई नहीं हूँ। यही जैकेट मुझ पे फिट आ रहा है यहाँ पर, तो मैंने यही पहना हुआ है उस टाइम से, और मार्केट मेरा जाना हुआ नहीं। पहले मैं सोच रही थी जाती हूँ, एक दो हुड लेके आती हूँ अपने लिए, लेकिन फिर मैंने सोचा कि क्या करना हुड का, वहाँ हल्द्वानी में तो फिर भी ज़रूरत पड़नी है नहीं उस हुड की, तो मैंने सोचा ऐसे रह लेती हूँ। तो अभी बनाते हैं चलो चाय फटाफट से, क्योंकि दादी लोग भी भीग भीग के आएंगे ठंड में, तो उनको जैसे आएंगे वैसे मैं चाय दे दूंगी तो वो खुश हो जाएंगे। तो चलिए फिर रख देती हूँ मैं फटाफट से चाय, जब तक वो पहुँचेंगे तब तक चाय पक चुकी होगी। तो चलो फिर।